हाय फ्रेंड्स, तो फिर से आप लोगों का एक नए वीडियो के साथ स्वागत है। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, स्प्लेंडर प्लस बाइक का जो टाइमिंग चेन इसने फिटिंग की है। तो फ्रेंड्स आपको बताते बार बार जो स्प्लेंडर प्लस बाइक में जो टाइमिंग चेन का आवाज़ आने का प्रॉब्लम आ रहा है और प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा है। तो फ्रेंड्स आपको फाइनली क्या करना है, देख सकते हैं इसका देखिए टेंशनर पत्ती का ये बोल्ट देख सकते हैं। तो ये बोल्ट जो है पूरा कट चुका है और ये रहा जो न्यू बोल्ट है, ये ओल्ड बोल्ट है। तो आपको क्या करना है, फाइनली जो है टेंशनर पत्ती का जो बोल्ट न्यू वाला इसमें फिटिंग कर देंगे, उन पुराना वाला को हटा देंगे और ये देखिए इस तरीके से आपको जो फिट कर देना है। देखिए टाइट नहीं करना, नहीं तो ये स्लिप भी कर जाएगा। बस टाइट हो गया, उसके बाद ये प्लेट से ये अंदर दबा रहेगा तो ये नट ये बोल्ट जो है खुलेगा नहीं। तो फ्रेंड्स ये टाइमिंग चेन का साउंड आने का प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाएगा जल्दी जल्दी। जो है इसमें टाइमिंग चेन का आवाज़ आने का प्रॉब्लम नहीं आएगा।